ये तो लड़की है। वीक पॉइंट ना, लड़की हूँ लेकिन कब और कहाँ मारना है जानती हूँ। तुम 4, मेरा मतलब 3.5, और मैं अकेली क्लास। फिर से लेट। एंट्री लेट हुई तो क्या, सॉलिड होनी चाहिए। पंच लाइन बिफोर पंचेस, हाँ। अगर तुम्हारे पास गन थी तो मेरा पंच क्यों वेस्ट किया? मैं गन और दिल जरूरत पड़ने पे इस्तेमाल करता हूँ।